નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વિઘ્નહર્તા શ્રી ગણપતિજીનું નામ લઈને આજે આપણે ગાલા અસાઇમેન્ટના પ્રશ્નપત્ર પાંચ જેનો વિભાગ એ એની શરૂઆત કરીશું વિભાગ એ જે પદ્ય વિભાગ હોય છે એમાં સૌથી પહેલાં નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે નીચે દઈએ ગઈ વિકલ્પો મેસે સહી વિકલ્પ ચૂનકર ઉત્તર લેખીએ જે કુલ ત્રણ ગુણનો છે તે તમારા માટે સરળ હોય છે વિકલ્પ પણ આપેલા હોય છે તેમાંથી જ તમારે જવાબ આપવાના હોય છે અહીંયા મેં બધા જના સાચા ઉત્તર આપેલા છે પેલું છે સદાનંદ કે કહેને પર राम ने पत्रिकाओं के चित्रों का क्या किया जवाब एल्बम बनाया असली बात जानने का यह तरीका नहीं है यह वाक्य किसने कहा है उत्तर छे नंद नीजो ये सुशिक्षित है समझदार भी है परंतु अभी इन्होंने अपने हाथ से कुछ रचा नहीं है यह वाक्य कौन कहता है तो यह वाक्य अविनाश बोले त्यार सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए चौथो धन सुख का जादूगर भी है पांचवो सुधा मूर्ति पाठ में स्त्री पुरुष भेदभाव की बात की गई है छठो माधवन के साथ आनंद की संस्तुति थी त्यार निम्नलिखित तो वाक्यों में से सही वाक्यांश चुनकर पूरा वाक्य फिर से लिखिए ऊर्जा की विशेषता यह है कि हमें इसे हम उत्पन्न नहीं कर सकते आठव राम प्रसाद बिस्मिल को इस बात का दुख था कि उन्हें उत्तर अच्छे अपनी मां की सेवा का अवसर नहीं मिला मालती की आवाज सुनकर बिंदु की चाल में ब तेजी आ गई निम्नलिखित तो प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए किस खुशी में लाडली को नींद नहीं आ रही थी काकी को पुड़िया देने की खुशी में लाडली को नींद नहीं आ रही थी अग्यारह लेखक श्री प्रकाश के अनुसार सच्चा देशभक्त कौन है जो अपना कर्तव्य ठीक प्रकार से करता है वह सच्चा देशभक्त है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए बारहवा प्रश्न छे कालिदास दंतुल को अपराधी न मानने के लिए क्या तर्क करते हैं उत्तर छे राजपुरुष दंतुल ने जिस क्षेत्र में हरिण सावक का आखेट किया था उस क्षेत्र में हरिणों का आखेट करना मना था राजपुरुष दंतुल बाहर से आया था इसलिए उसे यहाँ के नियम की जानकारी नहीं थी कालिदास दंतुल को हरिण सावक का आखेट करने के लिए अपराधी न मानने के लिए यह तर्क देते हैं अथवा मेलो छे टेलको के विज्ञापन में चौंकाने वाली क्या बात थी उत्तर छे विज्ञापन प्रसिद्ध ऑटोमोबाइल कंपनी टेलको को योग्य और परिश्रमी इंजीनियरों की आवश्यकता के बारे में था उसमें अंतिम पंक्ति में छोटे छोटे अक्षरों में लिखा था महिला उम्मीदवार आवेदन न भेजे टेलको के विज्ञापन में यह चौंकाने वाली बात थी निम्नलिखित तो प्रश्न का उत्तर चार पांच वाक्य में लिखिए डंकन वनस्पति शास्त्र का महापंडित कैसे बना उत्तर छे स्कॉटलैंड में रहने वाले एक गरीब बुनकर का पुत्र था वह अनपढ़ अशक्त कुबड़ा था तथा कंगाल परिवार से था उसे बच्चे चिढ़ाते थे वह ढोर चर चराने का काम करता था और उसका मालिक उस पर बहुत अत्याचार करता था सोलह साल की उम्र में उसने मूल अक्सर सीखना शुरू किया था फिर वह जल्दी जल्दी पढ़ना लिखना सीखता गया जंगल में घूमने के कारण उसे पहले से वनस्पतियों की जानकारी थी उसने वनस्पति शास्त्र का ग्रंथ खरीदकर वनस्पति शास्त्र का गहरा अध्ययन किया और इस विषय का महापंडित बन गया अथवा माँ बिस्मिल की चारित्रिक विशेषताओं पर प्रकाश डालिए उत्तर छे श्री राम प्रसाद बिस्मिल में आरंभ से ही कुछ असाधारण गुण थे वे सत्य के प्रेमी थे इस गुण ने उन्हें दृढ़ सिद्धांतवादी बना दिया था जो वस्तु धर्म विरुद्ध हो उसे वे कभी स्वीकार न करते थे मुकदमा खारिज हो जाने की उन्होंने परवाह नहीं की पर वकालत नामे पर पिता के हस्ताक्षर नहीं किए समाज की विचारधारा को मानते थे और अपनी मा और अपनी गुरु सोमदेव के सिवाय किसी को महत्व नहीं देते थे साधारण मनुष्यों की भांति संसार चक्र में फंसकर कर जीना उन्हें पसंद न था उन्हें किसी भी प्रकार के भोग लास तथा ऐश्वर्य की इच्छा नहीं थी उन्हें देश सेवा की लगन थी जिस तरह उन्हें अपनी जन्मदात्री माँ से लगाव था प्रेम था उसी तरह वे भारत माता के चरणों की भी सेवा करना चाहते थे अंत में भारत माता की सेवा करने में उन्होंने अपने प्राणों की बलि दे दी विद्यार्थी मित्रों મારી આ ચેનલને લાઈક કરજો શેર કરજો અને સબસ્ક્રાઈબ અવશ્ય કરી લેજો જેથી દરેક વિડીયોની નોટિફિકેશન છે એ તમને તરત મળી રહે ત્યાર પછી છે નિમ્નલિખિત કથનો કા આશય સ્પષ્ટ કીજે લડકો કા બુદ્ધો છે સ્વાભાવિક વિદ્વેષ હોતા હિ હે लड़कों और बुढ़ों के बीच पीढ़ियों का अंतर होता है हर बात के संबंध में दोनों की सोच में अंतर होना स्वाभाविक है अधिकांश बुढ़े किसी बात को अपने ढंग से सोचते हैं और उसके बारे में उनकी अपनी धारणा बनी होती है हर बात को अपने इसी पैमाने पर कसने का वे प्रयास करते हैं जबकि नई पीढ़ी के लड़कों की सोच नए ढंग की होती है इसलिए दोनों के विचारों में टकराव होना स्वाभाविक है इस अर्थ में लड़कों और बुढ़ों में स्वाभाविक विद्वेश होता ही है अथवा मैं मुझे इस मकान से लगाव है क्योंकि जब इसकी नींव तैयार हो रही थी तब मैंने स्वेच्छा से हाथ बढ़ाया था उत्तर छः कहावत है विनाश आसान है निर्माण कठिन है निर्माण का अर्थ है किसी वस्तु को जन्म देना यानी रचना करना मनुष्य को अपनी निर्मित वस्तु से उतना ही प्यार और लगाव होता है जितना अपनी संतान से जितनी तकलीफ उसे अपने बच्चे पर पड़ने वाले कष्ट से होती है उतनी ही तकलीफ उसे अपने हाथों से निर्मित वस्तु के विनाश से होती है मकान से तो मनुष्य का इतना अधिक लगाव होता है कि जर्जर अवस्था में भी वह उसे नहीं छोड़ना चाहता उपर्युक्त पंक्तियों में अविनाश का उस मकान से तब से संबंध रहा है जब उसकी नींव पड़ रही थी नींव पड़ने से लेकर पूरा मकान बनने तक वह उससे जुड़ा रहा है इस तरह मकान निर्माण में अविनाश का पूर्ण सहयोग रहा था अतः उसके मुंह से उपर्युक्त विधान सहज रूप से निकलता है धन्यवाद मित्रों मारिया चैनल ने लाइक कर जो सब्सक्राइब कर